ना मैं लड़का, डालू मैं हल्का पहाड़ी वाला तड़का, बना दो तुझे मैं तो घाट ना घर का, दिमाग मेरा तेज यूज करूँ ना मैं बल का। मैं तो छूने चला आसमान को, फैंस मेरा काउस तो फैलाते मेरे गानों को, जिसको भी था मेरे सपने पे डाउट करवाना है चुप काफी सारे वो जुबानों को। जितना खोया था सब कुछ छुपा लिया, ये देते गाली फैंस देते मुझे तालियां, हंसी के पीछे सारे दर्द को छुपा लिया। मैं तो काम से बस काम रखूं, अगर मुड बन जाए बेटा जाम रखूं, मन में बुद्ध दिमाग में श्री राम रखूं, आए दिन नॉर्थ ईस्ट का मैं नाम रखूं। हाँ भाई अब मेरे घर पे काली बिल्ली है, हाँ भाई मैं मारू डंडा तू तो गिल्ली है, हाँ भाई अब मेरा दूसरा घर दिल्ली है, खाने में पराठे और चिकन चिल्ली है। हाँ भाई अब मेरे घर पे काली बिल्ली है, हाँ भाई मैं मारू डंडा तू तो गिल्ली है, हाँ भाई अब मेरा दूसरा घर दिल्ली है, खाने में पराठे और चिकन चिल्ली है। असल में हसल में आना तो एक बहाना था, अब मेरे सारे एक्स को भी तो जलाना था। वैसे रहता हूँ मैं कैमरे से दूर, पर माँ के लिए एक बार टीवी पे तो आना था। जेब खाली पर दिमाग सब पे भारी है, चलो कोई नहीं हसल अभी जारी है, अब कुछ मत चौके मैंने भी तो मारी है, देखना बहुत जल्द आने वाली अपनी बारी है। बट I was kinda nervous, बादशाह थे सामने, स्टेज में आके लगा हाथ मेरा कांपने, and I don't care if nobody like me, दिल आया पहचान